क्या आप भी इतने ब्यूटीफुल कार बाइक्स वगैरह लेना चाहते हो तो आज यही कैनिंग स्ट्रीट के इस भैया के पास यहाँ से 50 रुपये स्टार्ट होता है। और देखिए कितना ब्यूटीफुल है, गर्ल का, बॉय का, और भी बहुत कुछ था, ट्रक वगैरह। एक तो वीडियो में मैं नहीं दिखा सकती, बट मुझे जो बाइक पसंद है उसका सारा कॉपी पेस्ट है मिनी वर्जन में। आपको कैसा लगा? और आप कैनिंग स्ट्रीट आके ये ले सकते हो। ओके, बाय बाय, और चैनल सब्सक्राइब कर देना। अगर कोई एड्रेस जानना चाहता है मैं बता दूँ, हावड़ा स्टेशन से आप कहीं से भी हो, हावड़ा स्टेशन से हो या फिर कहीं से भी एक बस ले लीजिएगा। हावड़ा में कहीं से भी हो, हावड़ा स्टेशन के पास जाइए या फिर कहीं से भी बस मिल जाए कैनिंग स्ट्रीट का। कैनिंग स्ट्रीट उतर जाइए, वहाँ पे एक मस्जिद है ब्लू कलर का मस्जिद से सीधा गली से जाइएगा, आगे साइड आगे जाते उसके बाद पड़ेगा ये राइट हैंड साइड में। और उसके बाद ये भैया का फोटो देख ही रहे हैं, कितना अच्छा से स्माइल कर करके अपना सारा सामान